राजधानी दिल्ली में हाल ही में हुई बारिश ने स्थानीय लोगों की परेशानी को बढ़ा दिया है। वहीं हथनी कुंड बैराज से छोड़े जा रहे पानी की वजह से यमुना का जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है, जिससे बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। Oh my Lord, don't you go to it. उत्तराखंड में मौसम ने करवट बदली है। बता दें कि उत्तराखंड में भारी बारिश हो रही है। भारी बारिश होने से तापमान में भी गिरावट आई। वहीं भारी बारिश से सड़कों पर जलजमाव हो गया, जिससे लोगों को आने जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।